साथियों नमस्कार। आज के इस कार्यक्रम में एक छोटा सा नुस्खा सर्दी जुखाम और खांसी कैसे दूर करें इसके लिए बताने जा रहा हूँ। साथियों, आपको काली मिर्च, सौंठ और पीपर, जो लंबी काली मिर्च होती है, इसकी बराबर बराबर मात्रा में कूट पीस करके या मिक्सी में महीन पाउडर बना लें और सुबह शाम इसको शहद के साथ इसको चाट लें। किसी प्रकार की सर्दी और जुखाम खांसी होगी वह आपकी ठीक हो जाएगी। जिन बंधुओं को अगर शुगर की बीमारी है तो इसको गर्म पानी से ले लें। धन्यवाद।